कल का इंतजार करना छोड़ दो मित्र, क्योंकि समय किसी का सगा नहीं होता। वहां कभी मत रुकना जहां तुम्हारी कद्र ना हो। जो साथ छोड़ गया उसे दिल से शुक्रिया कहो। सबके लिए हमेशा हाजिर मत रहो, लोग तुम्हें सस्ता समझ लेंगे। इंसान वही है जो बुरे वक्त में साथ खड़ा रहे। अपनी अच्छाई को बस अपनी पहचान बनाओ, खुश रहो और अपनी खामोशी से सबको जवाब दो।